Good evening to all of you. Afif, Jitu, Hussein. Only three of you have entered so far. Okay, problem incomplete. Tha. Root of A was this. And B was root of 3 square. Plus 2 square plus 1 square into cos theta. And therefore, 3 plus 4, 7, 7 plus 3, 10. Into cos theta. So cos theta will be cos inverse of 5 by 7. This is what was supposed to be done. Kitne logon ne cos theta equal to 5 by 7 kiya? Afif, aaya aapko answer? Cos theta 5 by 7? Afif? No, sir, I didn't do it. Why? एक बार और रिपीट करूं सभी के लिए प्रॉब्लम सी वी वर गिवन टू वेक्टर स्टार्ट्स फ्रॉम ओरिजिन देयर बर्थडे हैपेंड वेयर एट ओरिजिन वन एंडेड एट 1 टू 3 द अदर एंडेड एट मीन टर्मिनल पॉइंट इज 3 टू 1 वी टू फाइंड व्हाट इज द एंगल बिटवीन दिस टू वेक्टर्स सो आई नेम्ड फर्स्ट वेक्टर इज ए बार अदर वेक्टर इज बी बार ए बार इज OA बार That is I cap plus 2j cap plus 3k cap. Other vector is OB bar. That is 3i cap plus 2j cap plus k cap. Angle between two vectors ke liye, what is the formula? A bar dot B bar equal to AB cos theta. A bar dot B bar ka method 1 into 3 plus 2 into 2 plus 3 into 1. A ka formula root of 1 square plus 2 square plus 3 square. B ka formula root of 3 square plus 2 square plus 1 square cos theta. This is 10. This is root 14. This is root 14. Cos theta. Itna chhod do. I hope this is clear to everyone. Is this clear to everyone? Yes, bolo, sir. Bolo. Yes, sir. Mita do isko. Yes, sir. Mita do isko. कॉपी कर लिया सभी ने जरा देखो ऑल ऑफ यू कॉपीड और नो प्लीज चेक ऑल ऑफ यू कॉपीड और नो कॉपी कर लिया सभी ने ओके इसके बाद लिखो इसके बाद लिखिए आप लोग नेक्स्ट टाइटल वेक्टर वेक्टर और क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स
Avena, title, very important. This part is very, very important for this chapter. So now, vector or cross product of two vectors. Vector or cross product of two vectors. Suno dhyan se. Maine last time jo kaha tha wo tha scalar or dot product of two vectors. So uski start aise thi, the scalar or dot product of two vectors is the scalar quantity whose magnitude is equal to the product of the magnitude of the two vector and the cosine of angle between them. Ye kiya tha humne. Agar aap sabhi ko yaad hai, this was scalar product or dot product of two vectors. Now we are doing ulta. What we are doing? Vector or cross product of two vectors. Suno dhyan se ab. Iske example similar hai. I'm going to ask straight away. I'm going to ask the vector or cross product of two vectors is a scalar ke badle kya hoga is bar batao kya likhunga is a vector quantity. वेक्टर क्वांटिटी. अच्छा मुझे बताओ वेक्टर के पास कौन सी दो आइटम होते हैं. कोई भी वेक्टर के पास दो आइटम कौन से होते हैं. व्हिच टू आइटम्स. डायरेक्शन. दैट्स राइट आफिफ. दैट्स राइट. तो अभी है ना लास्ट टाइम हमने खाली मैग्नीट्यूड की बात की थी बिकॉज़ इट वाज स्केलर सो वी टॉक्ड ओनली ऑफ मैग्नीट्यूड बट नाउ बिकॉज़ इट इज अ वेक्टर वी टू टॉक बोथ ऑफ मैग्नीट्यूड एज वेल एज डायरेक्शन. तो उसकी मैग्नीट्यूड is given by product of magnitude of two vectors and ye na zara batao a bar cross b bar. Okay, we write magnitude is given by ab sin theta. Anybody can tell me what should I write here of two vectors whose magnitude is given by product of the magnitudes of the two vector and kya likho yahan pe sin theta dekh ke kya likhoge. Last time aapne kya likha tha. Last time likha tha kya likha tha last time. So cos theta. Cos of angle between the two vectors. Yahan pe kya likhenge. Sin of angle between the two vectors. Sin likhenge likhenge sin of smaller angle between them. Main bataunga iska. Sin of smaller angle between them. ये मैग्नीट्यूड की बात हो गई. हूज डायरेक्शन इज अभी ना यहां तक मैं पहले समझाता हूं आपको एक बात समझाता हूं ध्यान से सुनो बहुत इंपॉर्टेंट है ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है समझ के देखो. देखो पहले तो ध्यान रखो वेक्टर प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर इज अ वेक्टर क्वांटिटी. Scalar or dot product of two vector is a scalar quantity. All right. So, vector product ka kya hota hai? If there are two vectors a bar and b bar, and we want to find their vector product, so we denote by like this. Cross karke denote karte hain. A bar cross b bar. Isko hum into nahi padhne ka. Isko hamesha a bar cross b bar padhne ka. Magnitude bataya nahi hai, so we have to write modulus, which is nothing but a b sine theta. बट हुज डायरेक्शन. अब मैं आपको एक ऐसा करता हूं आई टेक हेल्प ऑफ दिस थ्री कलर्स. देखो कैन यू सी दिस इज ब्लू कलर दिस इज ब्लैक कलर एंड दिस इज रेड कलर. दिस इज रेड कलर. दिस इज व्हाट इज रेड कलर. रिमेंबर वन थिंग सपोज दिस इज ए बार एंड दिस इज सपोज बी बार. ब्लू वाला ए बार है काला वाला बी बार है और लाल वाला लड़े से ए बार क्रॉस बी बार है. कैन यू सी व्हाट इज द एंगल बिटवीन. पहले बिफोर गोइंग व्हाट इज द एंगल बिटवीन लाल एंड ब्लू. एनीबॉडी कैन टेल मी लाल और ब्लू के बीच में एंगल कितना है. सर 90 डिग्रीज. ओके लाल और काले के बीच में एंगल कितना है. सर 90 डिग्रीज. दैट मींस दिस वेक्टर ए बार क्रॉस बी बार इज परपेंडिकुलर टू द प्लेन कंटेनिंग बोथ द वेक्टर्स. मतलब It is perpendicular to both A bar as well as B bar. ऐसे होता तो ऐसे होता. Are you following? कहीं पे भी होगा तो this will be perpendicular to both A bar and B bar. दोनों के ऊपर perpendicular होगा जो cross product होगा. Whose direction is
perpendicular to the plane containing two vectors, and is given by right hand rule. आप बोलेंगे सर क्या है राइट हैंड रूल, डायरेक्शन मालूम तो पड़ गया ऊपर है, परपेंडिकुलर टू बोथ द वेक्टर्स, यानी क्यों राइट हैंड रूल बोल रहे हैं सर आप? आई डोंट अंडरस्टैंड, एक बार फिर से मैं आपको बताता हूं, ये ए बार और ये बी बार, और ये कौन सा है, ये क्या, ये लाल वाला नाम बोलो, और ये लाल वाले का नाम, अरे लाल वाले का नाम है ए बार क्रॉस बी. What is the name of this lal wala? A bar cross B bar. Let me name A bar cross B bar as C bar. Aisa kar deta hu. Let C bar equal to A bar cross B bar. Remember, these two vectors are separate, but A bar cross B bar is a single vector C bar. Can you see? If there are no two vectors, but one single vector. Ab aap bolenge sir, kya zarurat hai direction ki? Malum to pad gaya. It is perpendicular to the plane containing both the vectors. ऐसा है सर, ये मालूम तो पड़ेगा डायरेक्शन. तो मैं, मेरा एक सवाल है, एक सवाल मेरा ये है कि इट इज परपेंडिकुलर टू बोथ द वेक्टर्स, तो यू नो वेक्टर में एक एरो होता है, वेक्टर में एक एरो होता है, मुझे एक बात बताओ क्या ये परपेंडिकुलर नहीं है, ये सी बार क्या, व्हाट इज द एंगल बिटवीन दिस ए बार क्रॉस बी बार एंड ए बार 90, व्हाट इज ए बार क्रॉस बी बार एंड बी बार 90, तो वेदर इट इज ऊपर और नीचे, That is decided by whom? Tell me. Right hand rule. That is decided by right hand rule. Suno. Right hand rule kya bolta hai? Suppose I want to find A bar cross B bar. I want to find A, not B bar cross A bar. Alag ho jata hai khel. Khel ka pura niyam badal jata hai. A bar cross B bar and B bar cross A bar will be two different vectors. Suno kaise? Let me first concentrate on A bar cross B bar. To right hand rule states travel from A bar to B bar through angle theta. ये A bar है, ये A bar है, ये B bar है. Through angle theta यानी क्यों ऐसे? And keep the thumb outstretched. Where is the outstretched thumb? ऊपर या नीचे? Outstretched thumb ऊपर की बाजू है कि नीचे की बाजू है? ऊपर sir. ऊपर. तो ये हो गया. This is khalas. देखो. ये है A bar. सुनो, ध्यान से, बहुत interesting है ये. और ये है बी बार, ये बी बार, ये है एंगल थीटा, तो यू नो सी बार, बिकॉज व्हेन यू ट्रेवल फ्रॉम ए टू बी, थंब इज गोइंग इन द अपवर्ड डायरेक्शन, सो दिस इज व्हाट इज सी बार, व्हिच इज ए बार क्रॉस बी बार. अबे आप बोलेंगे सर बी बार क्रॉस ए बार में क्या फर्क है, लेट मी एक्सप्लेन. वापस से ऐसे ही रखते हैं हम लोग. ब्लू वाला वेक्टर कौन सा है? ब्लू वाला ए है कि बी है? ब्लू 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 क्या है? ब्लू वाला क्या है? बिलू बिलू ए बार. अरे बिलू ए बार. एंड व्हाट अबाउट काला? काला वाला कौन सा है? बी बार. बी बार. आई नाउ आई वांट बी बार क्रॉस ए बार. So I do travel from B bar to A bar through angle theta, right hand rule. So can I say I am traveling from B bar to A bar? Bolo bolo. Ye B bar to A bar. Bolo. Yes or no? Yes sir. I have to travel from B bar to A bar. So is this right or wrong? This is right or wrong? Sir, is it from A bar to B bar? Yeah, it is not B bar to A bar. So I have to travel from B bar to A bar. I have to do like this. Dekho. ये है B bar to A bar. Can you see where is the thumb? Down. Thumb किधर है? Downward. Downward. Down, down. Downward. So this is what is, you know, this is supposed B bar. और इसी डायग्राम में बना देते हैं. So this is C bar equal to A bar. And this really exactly उतना height का. D bar equal to B bar cross A bar. D bar equal to B bar cross A bar. Can you see?
Tell me, are C bar and D bar are equal or not? C bar and D bar are equal vector or not? Are C bar and D bar equal vector or no? No, sir. They are not equal. They are not equal. Exactly, they are negative of each other. ये देखो दोनों का magnitude same है. क्योंकि A bar cross B bar, A B sin theta, इधर भी A B sin theta, इधर भी A B sin theta. लेकिन एक का arrow ऊपर, एक का arrow नीचे. Therefore, C bar and D bar are not equal. They are not equal vector. But they are negative of each other. C bar and D bar are not equal vectors. Are not equal vectors, but they are negative of each other. What was negative of a vector? Yaad karo. Anybody can tell me what was negative of a vector? Negative vector kya tha? So B bar to A bar. Dono ka magnitude same tha, lekin direction opposite hoga, so they are said to be negative of each other. Therefore, C bar equal to minus D bar, or D bar equal to minus C bar. And number three, A bar cross B bar is equal to B bar cross A. ये राइट है कि रॉन्ग है? थर्ड वाला राइट है कि रॉन्ग है? ए बार क्रॉस बी बार इक्वल टू बी बार क्रॉस ए बार. सर रॉन्ग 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 रॉन्ग. दे आर नॉट इक्वल. बट दे आर, व्हाट इज इक्वल? आई कैन से मॉड ऑफ ए बार क्रॉस बी बार इज इक्वल टू मॉड ऑफ बी बार क्रॉस ए बार. देयर मैग्नीट्यूड्स आर इक्वल. ओके, एनीबॉडी कैन टेल मी व्हिच लॉ डज नॉट ओबे? सर कम्यूटेटिव. दैट्स लवली आंसर. इट डज नॉट ओबे commutative law. Obey commutative law. अब मैं पूरा इसको वापस से बोलता हूं और मैं दिखता हूं क्लास में कौन है. माइका क्या बोलो? क्या कौन है माइका लाल? Who will give me the answer in your own words? I won't mind. देखो, वेक्टर और क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स, ये पढ़ रहे हैं हम लोग. Is a vector quantity. सबसे पहला नाम है is a vector, not scalar quantity, but vector quantity. इतना बोल खाली. Vector product of two vector is a vector quantity. हुसैन दागी ना, इतना बोल खाली. A vector quantity. अरे पूरा बोल. Vector product of. जोर से. A vector quantity of two vector is a vector product. Very bad. Vector और क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर इज अ वेक्टर क्वांटिटी. इतना बोल रहा है, बोल वापस. वेक्टर और क्रॉस प्रोडक्ट, वेक्टर और क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर इज अ वेक्टर क्वांटिटी. ऑफ टू वेक्टर्स, ऑफ टू वेक्टर्स इज अ वेक्टर क्वांटिटी. वापस बोल. द वेक्टर और क्रॉस वेक्टर ऑफ टू वेक्टर इज अ वेक्टर क्वांटिटी. क्रॉस वेक्टर नहीं, क्रॉस प्रोडक्ट. वापस बोल. प्रोडक्ट ऑफ मैग्नीट्यूड्स ऑफ टू वेक्टर, प्रोडक्ट ऑफ मैग्नीट्यूड्स ऑफ टू वेक्टर एंड साइन ऑफ स्मॉलर एंगल बिटवीन देम. ये वाला एंगल है, देखो जैसे मैं बताता हूं, ये है ना, ये दोनों के बीच में दिस स्मॉलर एंगल, दिस अदर एंगल विल बी लार्जर एंगल 360 माइनस दैट. तो वी हैव टू टेक स्मॉलर एंगल बिटवीन देम. अभी कोई जो बोलेगा ना, ये बोलेगा वेक्टर और क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स इज अ वेक्टर क्वांटिटी हुज मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू प्रोडक्ट ऑफ मैग्नीट्यूड्स ऑफ टू वेक्टर्स एंड साइन ऑफ स्मॉलर एंगल बिटवीन देम. और ये मुझे आंसर देगा. देखिए रोशनी, रोशनी इतना बोलो. सर इसकी स्क्रीन फ्रीज हो गई है. अच्छा कौन है तुम बोलो, कौन है? The vector product of two vectors is a vector quantity whose magnitude is equal by क्या है?
is equal to product of magnitude of two vectors and sine of smaller vector between them. Smaller angle. Smaller angle. Smaller angle between them. That's very good answer, Conan Qureshi. Very good answer. अभी बचा क्या डायरेक्शन आप जो बोलेगा ना स्टूडेंट वो यहां से लेके यहां तक बोलेगा एंड हुज डायरेक्शन इज परपेंडिकुलर टू द प्लेन कंटेनिंग टू वेक्टर जहां जो भी प्लेन में होगा उसके ऊपर परपेंडिकुलर होगा एंड इज गिवन बाय राइट हैंड रूल यहां से लेके यहां तक बोलना है पहले मैं देख के बोलूंगा फिर मैं मिटाऊंगा और बोलूंगा बोल के बता एक बार वापस द वेक्टर और क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स इज अ वेक्टर क्वांटिटी हुज magnitude is equal to the product of magnitudes of two vectors and sine of smaller angle between them and whose direction is perpendicular to the plane containing two vectors and is given by right hand rule and is given by right hand rule bhargesh pehle dekh dekh ke bol sakte ho baad mein mitane wala hu aur fir main bulwane wala hu bhargesh bol yes sir the vector or cross product of two vectors is a vector quantity whose magnitude is equal to product of magnitude of two vectors and sine of smaller angle between them, where direction is perpendicular to the plane containing two vector and is given by the right hand rule. Yeah, whose direction? Whose direction? I am a mitavat hoon, aur mitne na main aise khada rahunga. I think aise ekdam badhiya rahega ye. This will be the best way. I would like to ask Vidhi, Vidhi Bhatt. Oh, Vidhi Bhatt, bol. So vector product of two vector is a vector quantity. The magnitude is equal to the product magnitude of the two vector, and the sine of the smaller angle between them. Whose direction is perpendicular to the plane having the two vectors and is given by the right hand rule. Superb answer. बहुत अच्छा answer है. I really loved your answer. तो मुझे लगता है हम लोग लिख सकते हैं एक बार खाली ये बता देता हूँ डायग्राम ए बार बी बार तो सी बार इक्वल टू वॉट ए बार क्रॉस बी बार मैग्नीट्यूड ऑफ सी बार इज इक्वल टू मैग्नीट्यूड इक्वल टू ए बी साइन थीटा ऑलराइट एंड लेट b bar equal to ये डायग्राम बनाने का ओके लिखना चालू करो ऐसे लिखो डेफिनेशन लिखो टाइटल लिखो डेफिनेशन लिखो वेक्टर द वेक्टर ब्रैकेट में लिखना और क्रॉस प्रोडक्ट लिखना पीओ पी आर ओ डी ऐसा ये मत बनाना प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स इज अ वेक्टर क्वांटिटी हुज नंबर वन Number one. Number one. ये देख देख के लिखो ना पूरा यहाँ तक प्लीज राइट यहाँ तक अगर कुछ डाउट है तो मेरे को पूछो जिससे समझ नहीं आया यहां तक देखना है राइट हैंड रूल तक
कॉपी कर लिया यहां तक? यहां तक कॉपी किया, उसके बाद में मेरे को बोला आई विल मेक यू राइट दिस इन माय ओन वे. डोंट कॉपी दिस, ओनली कॉपी अप टू राइट हैंड रूल. सर मैंने आगे का भी कॉपी कर ली. आगे का कॉपी नहीं करना था, उसके लिए मैं लिखाऊंगा अच्छी तरह से. चलो कॉपी किया है तो कोई बात नहीं, बट आई विल मेक यू राइट. ऐसा लिखना था, लेट ए बार एंड बी बार बी टू वेक्टर, उसे दिखना पड़े वैसे लिखना था. अरे तू भी लिख दे. चलो याद है कॉपी किया सभी ने? हरगिस कॉपी किया यहाँ तक राइट हैंड रूल तक? हाँ यस सर. आफिफ? यस सर. ओके तो अभी टाइटल लिखो एक्सप्लेनेशन. टाइटल लिखो एक्सप्लेनेशन और उसमें लिखो लेट ए बार एंड बी बार बी टू वेक्टर्स. लेट कैपिटल ए बार एंड कैपिटल बी बार बी टू वेक्टर्स इंक्लाइन टू ईच अदर एट स्मॉलर एंगल थीटा. एंड लेट देयर वेक्टर प्रोडक्ट ए बार क्रॉस बी बार. लेट देयर वेक्टर प्रोडक्ट ए बार क्रॉस बी बार inclined to each other at smaller angle theta. Their vector product A bar cross B bar is a new vector C bar. Is a new vector C bar. Therefore, click now. Therefore, C bar equal to A bar plus B bar. Therefore, ये लिख डालो यहाँ तक. और उसके बाद में लिख D bar equal to B bar cross A bar. And then draw this diagram beautifully. ये diagram से पता चलना चाहिए कि angle between C bar and B bar is 90. And between C bar and A bar is also 90. D bar and A bar is also 90. मतलब सिचुएशन ऐसी है. आप खाली ध्यान से देखो. सिचुएशन ऐसी है, देख लो. ए बार क्रॉस बी बार, एक वेक्टर ऊपर और एक वेक्टर ऐसे नीचे. ये लाल हरा वाला इन दोनों के ऊपर, लाल वाला भी इन दोनों के ऊपर परपेंडिकुलर है. वैसे बनाना है आपको, ये ध्यान रखना. वेरी डिफिकल्ट. ये देखो ऐसा ये डायग्राम, ये जो डायग्राम दिख रहा है ऐसा है. ये वाला डायग्राम, दिस इज 90, दिस इज 90, दिस इज सब 90. लाल वाला दोनों को 90, ग्रीन वाला दोनों को 90. ये डी बार है नीचे वाले का नाम ऊपर वाले. और ये हाइट इक्वल बनाना, इसकी जितनी हाइट उतनी हाइट इसकी. व्हाट इज हाइट मीनिंग, व्हाट एनीबॉडी कैन टेल मी? व्हेन यू से हाइट्स आर इक्वल मींस व्हाट इज इक्वल? मैग्नीट्यूड. दैट्स राइट, लवली आंसर आफिफ. आफिफ लवली आंसर. Vidhi, you had given a very good answer of entire this thing. और उसके बाद ये डायग्राम बनाओ और डायग्राम बनाने के बाद ये सब लिख डालो. ऐसा सब नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री, नंबर फोर, नंबर फाइव. बहुत इंपॉर्टेंट है स्केलर प्रोडक्ट एंड वेक्टर प्रोडक्ट. मैं कभी भी टेस्ट लूंगा ना तो अभी से बता रहा हूँ. Write the properties of scalar product of two vectors. Write the properties of vector product of two vectors. ये आने वाला ही है 100%. एक और बात बताओ ना, एक नंबर सिक्स नोट लिखना चाहता हूं. इफ टू वेक्टर्स आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर देयर डॉट प्रोडक्ट इज व्हाट? एनीवन? इफ टू वेक्टर्स आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर व्हाट इज द डॉट प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स? आंसर बोलो ना. ये प्रॉपर्टी थी स्केलर प्रोडक्ट की.
If two vectors are perpendicular to each other, then their dot product is? So zero. कोई बोलता ही नहीं है zero. Okay, tell me what is the angle between A bar cross B bar and B bar? A bar cross B bar, यानी C bar और B bar के बीच में angle क्या है? C bar और B bar के बीच में angle क्या है? What is the angle between C bar and B bar? Bargesh, what is the angle? Conan, Maj, Prisha, Roshni. Sir, 90. अरे लेकिन तुम आंसर दे रहे हो सब आंसर बाकी लोग क्या कर रहे हैं? रोशनी, what is the angle between C bar and B bar? रोशनी सर इसकी स्क्रीन फ्रीज है. अच्छा हाँ, C bar and D bar are both perpendicular to A bar and B bar both. Therefore, C bar dot B bar equal to D bar dot B bar equal to zero, or A bar cross B bar dot B bar equal to B bar cross A bar dot B bar equal to zero, because these two are perpendicular to each other. Because जब भी दो वेक्टर परपेंडिकुलर होते हैं तो D bar और A bar मतलब B bar cross A bar and A bar. Dot A bar equal to zero. ये कॉपी कर लो फिर एक क्वेश्चन लिखना. स्टेट द प्रॉपर्टीज ऑफ वेक्टर प्रोडक्ट. हाँ हो गया, यहां तक हो गया क्या? यहां तक हो गया बेटा टॉपिक किया? ओके, कुछ डाउट है? नहीं समझ में आया ना? प्रॉपर ही है कि समझ में आया? समझ में आया कि नहीं? प्लीज टेल मी, अंडरस्टूड और नो? कॉनन कुरेशी, हैव यू फॉलोड दिस और नो? सर थोड़ा थोड़ा समझा. थोड़ा थोड़ा समझा तो मैं पूरा समझाता हूँ. देखो मुझे एक बात बताओ, ये दोनों के बीच में एंगल कितना है? बिटवीन ब्लू एंड ये ए बार बी बार, दोनों के बीच में एंगल कितना है? थीटा. नहीं, अगर ये लाल है तो लाल का एंगल ब्लू के साथ कितना है? 90. और लाल का एंगल काले के साथ कितना है? 90. So dot product of these two will be zero, dot product of these two will be zero. बस वही दिख सकता है. B bar, dot B bar, D bar ये नीचे, इसका भी एंगल ब्लू और एज वेल एज काले के साथ कितना है? 90 डिग्रीज. तो डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है. कभी भी दो वेक्टर परपेंडिकुलर होते हैं ना तो दोनों का डॉट प्रोडक्ट का आंसर जीरो आता है. तो वो बताया खरी. इज दिस क्लियर? यस सर. And who else? Afif, is this clear? Alok, Bhargesh? Yes. Aska? Aska Sheikh? Yes, Aska? Sir. Aska Sheikh? Yes, sir. Okay. Abhi, aisa likho question. State the properties of vector or cross product. पहली प्रॉपर्टी वहां क्या थी? स्केलर के टाइम पे स्केलर प्रोडक्ट की जरा प्रॉपर्टी सामने रखो और पढ़ के बताओ. सबसे पहली प्रॉपर्टी मैंने क्या लिखाई थी वहां पे? वहां की पहली प्रॉपर्टी क्या थी स्केलर और डॉट प्रोडक्ट की? जरा देख के बोलो, चलेगा?
अरे कोई भी बोलो ना नाम लू। चलो जीतू क्या था वो प्रॉपर्टी? जीतू सो हाँ क्या थी वो प्रॉपर्टी ऑफ स्केलर और डॉट प्रोडक्ट की? पहली प्रॉपर्टी किसी को नहीं मिल रही है, मतलब रफ में लिखा था, फेंक दिया सर। सर इट इज अ स्केलर क्वांटिटी। इट इज अ स्केलर क्वांटिटी, तो यहाँ पे क्या होगा? इट इज अ वेक्टर क्वांटिटी। देखो फर्स्ट प्रॉपर्टी। जी तो तुमको फेंक दिया, रफ में लिखा था? नहीं नहीं सर, मैं ढूंढ रहा था तब तक आप इतने बोल दिया। अरे कितना टाइम लेकिन ढूंढ रहा था। चलो लिखो इट इज अ वेक्टर क्वांटिटी। इट इज अ वेक्टर क्वांटिटी नंबर वन। नंबर टू लिखना है इट्स मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू, इट्स मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू, एनीबडी कैन टेल मी कहां तक लिखना है? चलो लिखा देता हूं, नहीं तो लास्ट टाइम किसी ने प्रॉपर्टी ये लिख दी, इट्स मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू, बस इतनी प्रॉपर्टी है। कौन बोला था याद नहीं है मेरे को, लिख डालो। इट्स मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ the magnitudes of the two vectors, its magnitude is equal to the product of magnitudes of the two vectors and kya likhana hai anyone and aage kya likhaun ushna oh ushna ushna so she is going to play basketball oh ma okay magnitude is equal to the product of the magnitude of the two vector and sine of smaller angle between them and sine of smaller angle between them. And number three, number three mein likho its direction is क्या लिखाऊंगा? एनीवन कैन टेल मी व्हाट यू विल राइट नाउ? परपेंडिकुलर टू द वेक्टर्स, ऐसा लिखो। इट्स डायरेक्शन इज परपेंडिकुलर टू द प्लेन कंटेनिंग टू वेक्टर्स एंड इज गिवन बाय परपेंडिकुलर टू द प्लेन कंटेनिंग टू वेक्टर्स and is given by right hand rule. अरे अफीफ जरा मुझे याद दिलाना, right hand rule में अलग से लिखा हुआ properties के बाद में। I'll make you write the right hand rule. ये लिखा सभी ने? Number fourth property वहां क्या थी? जीतू ने fourth property क्या थी वहां पे? वहां पे फोर्थ प्रॉपर्टी क्या थी? जी टू जी टू फिर अफीफ बोलेगा तो बोलेगा, इससे पहले बोल दिया। हाँ बोल सर। इफ